kids, welcome back. I'm Vandana and we are learning English reader of class 1 by Brain Root series. And children, this is a book. The name is Literary Journeys. Today we are going to start with chapter number 1. And do you know what is the name? So the name of the chapter is How Beautiful the World Is. So, let's start with the warming up exercise. So, here you have to color each picture beautifully using given color shade. Yahan pe color shade diya gaya hai, you have to use them. So, yahan pe red, green, brown, these colors you have to use. So, red apple, next will be green leaf and brown stem. Similarly, you have to color this kite purple, orange, pink. So you can fill it anywhere. Next is you have to fill this flag. And this flag, you have to fill saffron color. Here it is. Then white. And then blue color. Here it is. And so blue color, children, you have to fill in this Ashok Chakra, and green color here. So it is saffron, white and green. White is already done here. This part you have to fill white color. So this is our national flag. Similarly, color the rest of the pictures that are given here. Now let's start the poem. How beautiful the world is. How beautiful the sky above. So here the poet is saying, poet kya keh rahe hain ki ye jo dunya hai ye kitni beautiful hai. Kaisi hai? Beautiful hai. How blue the sky above. Jo sky hai hamare upar wo kitna zyada blue hai. How green the grass in the morning dew. और जो grass है वो कितनी ज़्यादा green है. Morning dew का मतलब क्या है? जब सुबह सुबह घास के ऊपर ओस की बूंदें पड़ती है, उसे morning dew कहा जाता है. So सुबह सुबह जो grass है वो कितनी green दिख रही है, जिसके ऊपर ओस की बूंदें पड़ी हुई हैं. How musical the dove. और जो dove bird है वो कितना अच्छा गाना गा रही है. Eyes to see the color bright, ears too, ears for music of delight. हमारे को भगवान ने कितनी अच्छी eyes दी है, जिससे हम इतने सुंदर सुंदर colors देख सकते हैं, और ear दिया हुआ है, जिससे हम इतना प्यारा प्यारा गाना सुन सकते हैं. Nose to smell the fragrant rose. और nose से हम इतने सुंदर फूलों को महक सकते हैं, हम उसकी smell ले सकते हैं. Skin to feel the breeze that blow. और skin से जो हवा हमारे हाथ के पास से गुजरती है, तो वो जो हवा है वो breeze हमारे हाथों को, हमारे skin को feel means हमारे पास से गुजरती, तो हम उसे feel भी कर सकते हैं. How beautiful the world is. ये दुनिया कितनी beautiful है. How blue the sky above. ये sky कितना अच्छा blue color का है. And God is there in all creatures. Jitne bhi creatures ho, chahe wo koi animal ho, chahe wo koi plant ho, koi insect ho, har kisi ke andar kaun hai? God hai, Bhagwan hai. Following forth in light and love. Ab ye kya kar rahe hain? Bhagwan har kisi ko roshni de rahe hain, har kisi ko pyar de rahe hain. So, this was a poem, children. How beautiful the world is. Ye duniya kitni sundar hai. And do you know who is the poet? So, the poet is Paul King. So, what you have to do? You have to learn this poem, children. Now, let's quickly move on to glossary section. Glossary mein aa jaate hain jaldi se. So, पहला वर्ड यहाँ पे है. आपको पता है ग्लॉसरी क्या होता है? ये होते हैं हमारे वर्ड मीनिंग.
तो यहाँ पे कुछ वर्ड्स दिए गए हैं और उनके मीनिंग्स दिए गए हैं. सो वी हैव टू रीड एंड लर्न देम. सो फर्स्ट वर्ड इज ब्यूटिफुल, जिसका मतलब होता है लवली. ड्यू क्या है? वेरी स्मॉल ड्रॉप्स ऑफ वाटर ऑन द ग्राउंड एट नाइट. रात में जो उसकी बूंदें पड़ती हैं उसे ड्यू कहते हैं. डव इज अ बर्ड समवॉट सिमिलर टू अ पीजन. पीजन की तरह दिखने वाली एक बर्ड है. डिलाइट मीन्स हैप्पीनेस. फ्रेग्रेंट मीन्स हैविंग अ स्वीट स्मेल, बहुत ही अच्छी स्मेल होना. नेक्स्ट ब्रीज, एक लाइट विंड को ब्रीज कहते हैं. क्रिएशन क्या है? द एक्ट ऑफ मेकिंग द होल यूनिवर्स. पूरे यूनिवर्स को बनाने को हम क्रिएशन कहते हैं. फ्लोइंग मीन्स मूविंग. सो चिल्ड्रेन, नाउ लेट्स मूव ऑन टू बुक एक्सरसाइज. कॉम्प्रिहेंशन इज द फर्स्ट एक्सरसाइज और इसमें हम करेंगे ए मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस. सो चिल्ड्रेन, पहला क्वेश्चन क्या है? द कलर ऑफ द ग्रास इज. अब आप बताओ ग्रास का कलर क्या है? येलो, ग्रीन, ब्राउन और ब्लू. सो क्या है कलर? ग्रीन. विच फ्लावर इज डिस्कस्ड हियर. कौन से फ्लावर की बात हो रही थी पोएम में? लिली, सनफ्लावर, रोज या फिर लोटस? तो यहाँ पे रोज की बात हो रही थी. विच बर्ड इज रेफर टू बी म्यूजिकल हियर. यहाँ पे किस बर्ड की बात हो रही थी जो बहुत अच्छा गाना गाती है? क्या वो पीजन है, डव, ईगल या फिर स्पैरो? सो यहाँ पे डव बर्ड की बात हो रही थी. नेक्स्ट इज फिल इन द ब्लैंक्स यूजिंग हेल्प बॉक्स. तो यहाँ पे आपको एक हेल्प बॉक्स दिया गया है चिल्ड्रन, आपको इसे यूज करना है इन ब्लैंक्स को फिल करने के लिए. सो देखिए फर्स्ट क्या है? द ग्रास सीम्स ग्रीन इन द डैश ड्यू, मॉर्निंग ड्यू. सो लेट्स राइट हियर मॉर्निंग. नेक्स्ट सेकेंड वन, द डैश इज म्यूजिकल. किसकी आवाज बहुत अच्छी है? सो इट इज डव. लेट्स राइट हियर डव. स्किन फील्स द ब्लोइंग. क्या फील करता है स्किन? ब्रीज. तो लेट्स राइट हियर ब्रीज. डैश इज द क्रिएटर ऑफ ऑल क्रिएशंस. सब चीजों को किसने बनाया? भगवान ने बनाया. सो राइट हियर गॉड. नेक्स्ट इज राइट ट्रू और फॉल्स फॉर द फॉलोइंग सेंटेंसेस. हमें यहाँ क्या करना है? ट्रू फॉल्स लिखना है. द यूनिवर्स इज ब्यूटिफुल. क्या ये यूनिवर्स ब्यूटिफुल है? यस ट्रू. द स्काई इज ग्रीन अबव. क्या हमारे ऊपर जो स्काई है वो क्या ग्रीन कलर का है? नो फॉल्स, इट इज अ ब्लू कलर. द डव इज म्यूजिकल. क्या डव अच्छा गाना गाती है? यस ट्रू. एंड मैन इज द क्रिएटर ऑफ ऑल द क्रिएशंस. क्या मैन ने सबको बनाया है? नो दिस इज फॉल्स. आई होप चिल्ड्रन इट्स क्लियर. सो चिल्ड्रन विद दिस वी हैव कंप्लीटेड द चैप्टर. आई होप यू एंजॉयड इट एंड यू हैव टू लर्न द पोएम दैट वी हैव लर्न. And I'll be meeting you soon with a new video, children. Till then, stay tuned and thanks for watching.